behind the bunkers, a story of a common man who's a soldier, story of his struggle and his life. So ladies and gentlemen, please be ready for a very special song launch of the day, Laut Ke Ghar Jana Hai. Also now here on the stage, I would like to invite our director, Jugal Raja, without taking much time. Jugal sir, can we please have you on the stage? Thank you so much. So as we all know that, okay, thank you DJ, thank you sound. All right, so as we all know that this is your first movie, right? This is your first film. So how special it is to you being your first film and being a movie like this, how it feels to you? What are your thoughts behind this movie? First of all, I mean, first film is always a mix of emotions where you are scared, you are happy, you are excited, everything. But we had a tough task and to make a... first film is always a complicated emotions. I mean, it's filled with complicated emotions for a director, because you're happy, excited, nervous, everything is going under the thing, but you have to put up a very calm face and make sure that things go smooth. So I've learned that art by now. So Bunkar is a film which is of a human being in a very specific situation which is very common to them every day, but a common man is not aware of it. So it is not just about heroism. It's not about war. It's not about action. It's not about how great they are. It's to remind people that we still are humans. We have family, and Bunkar is a film which is shot and made inside a 12x8 feet bunker, which also denotes the mind of the main protagonist of the film, which. See, this main protagonist of the film, Lieutenant Vikram Singh, this film is not a biography of any one particular person whose true story has come out. This is a collective soul of a lot of people put together. So Bunkar is actually a mind of a soldier. The film is a metaphor from my side to show what goes inside a mind of a soldier, that is shown through the lens and... we have some spectacular things coming up right now. So, Bunkar is an anti-war film, which is... Bunkar is an anti-war film because it does not promote the propaganda of war, but it promotes the fact that peace is irrelevant in this times and ages, in this time and age, and without being preachy, we have tried to shown a message which is coming out of experiences of a soldier and the family. Because a soldier is a hero for a lot of us, but even their families are as much as strong, and a soldier knows the enemy, but the family can't see them. So a family sitting at house or at work, thousands of miles away, without knowing what is happening, that is more terrifying. And to put up a brave front and lead a regular life takes a lot of courage. And this film is a tribute to all the fallen heroes and their families, particularly to remind them that they too are a hero. Thank you. And now we can narrate that it's going to be a really great movie to watch. Alright, so Jugal sir, I just want to ask you, what did inspire you to make a movie like this? Being your first movie, what did inspire you to make a movie like this? When I kept traveling around different areas, I kept meeting a lot of soldiers. So what happens is, in the initial part of your age, you're very excited that you'll get to know all war action kind of stories from soldiers, that I'll get inspired,
सर कुछ ये बोलो ना, कुछ ये हुआ था वो हुआ था, बट मैक्सिमम टाइम्स व्हेन आई मेट माय परसेप्शन चेंज्ड बिकॉज मोर देन द एक्शन एंड स्टफ दैट अ कॉमन मैन इज नो मीन ही इज बाय डिफॉल्ट बाउंड टू आस्क कि सर कुछ इंटरेस्टिंग बोलो ना क्या हुआ था वहां पे. बट मैक्सिमम टाइम्स दे कम अप विद स्टोरीज ऑफ हाउ मच दे मिस देयर फैमिलीज. दे हैव सिंपल सिंपल वार्मथ, यू नो मीन इवन इफ अ कॉमन मैन कम्स एंड दे टॉक टू देम द वे दे ग्रीटेड मी माई वाइफ एंड व्हेन वी मेट देम, इट शोड मी नॉट जस्ट द कर्टेसी फ्रॉम देम, इट ऑल्सो शोड मी हाउ मच दे वेर लुकिंग फॉर वार्मथ, हाउ मच दे वेर वॉन्टिंग टू बी विथ देयर लव्ड वंस विथ फैमिली एंड टू इवन हैव अ ह्यूमन कॉन्टैक्ट. So that inspired me to make the film, and the fact that there have been a lot of war films, I wanted to make a film about a war that is going inside the mind of a soldier. So this is that. Okay, so we can say that this is the movie about war inside the brain of a soldier, and I feel that's a really great story we all are going to see on the screen. Thank you so much, Jugal sir, for sharing your experience, your ideas and your thoughts about the film. Now here on the stage, I would like to invite our protagonist on the stage, the main characters of the movie, Abhijit Singh and Arindita Kalida, please now on the stage. So these are the main characters of our film. All right, so first of all, we are great to have you here on the stage. Thank you. And now I just want to ask your journey on this film. So how have your journey been in this film, in Bunkers? Okay. My journey was really special because this is my first film and I got to play such a strong character, so it's a big thing for me. And I felt it gave me a platform to perform and bring out the life of a woman who supports their family when her husband is fighting at the border. So it's a big thing for me to being the first film and I'm getting to play such a role. Yeah. Thank you so much, and that is really sweet of you. So Abhijit, can you please describe your journey in this film, in the film Bunker? Thank you everyone, thank you ma'am aane ke liye. Meri journey shuru hoti hai jab sir first time narrate kiye script mujhe. To script sunke to main bahut khush hua aur dar bhi gaya ki main kar paunga ki nahi aisa. तो सर से मैंने बोला, सर मैं सर ने पूछा मुझसे कि आप करोगे, मैंने कहा सर करूँगा तो कोई ऑप्शन ही नहीं है मेरे पास, मैं तो करूँगा ही लेकिन मैं कर पाऊँगा इसे. तो सर ने कहा कि तू रेडी है ना, करेगा? मैंने कहा हाँ. तो चल एक शॉर्ट फिल्म शूट करते हैं. तो हम रात में 3 बजे तक शॉर्ट फिल्म शूट करते रहे, गुरीला स्टाइल, कोई उसमें टेक्निक्स एंड ऑल नहीं, बस शूट करते रहे. तब शूट करके नेक्स्ट डे हम लोग मॉर्निंग में मिले तो सर ने कहा कि बस यही मुझे चाहिए था कि तू मुझे समझ पाए, जो मैं बोल रहा हूँ तुझे समझ पाए, हमें बस फिल्म ऐसे ही पूरी करनी है. तो हमारी पूरी जर्नी ऐसी ही हुई. हम कभी भी बैठ के वर्कशॉप नहीं करते थे, हम बस मैं इनको समझता था, ये मुझे समझते थे, ताकि हमें ऑन सेट प्रॉब्लम ना आए. एंड जहाँ तक तैयारी की बात है फिल्म के कैरेक्टर की, कैरेक्टर बहुत ही सिंपल, उसमें कोई एक्शन एंड वैसा प्रिपरेशन नहीं करनी थी, सिर्फ माइंड, एक आर्मी का जो आर्मी लेफ्टिनेंट है उसका माइंड में क्या चलता है उस समय, जब वो पोस्टेड है पुंछ में, उस समय उसके माइंड में क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या उसके साथ फैमिली को मिस करता है एंड ऑल, इट इज ये सब सोचना था और इसी सोच में सब निकल गया. अच्छा, सो आपकी जर्नी, आई लाइक टू ऐड हियर दैट द रीजन व्हाई आई हैड शॉट अ शॉर्ट फिल्म विद हिम व्हेन आई फर्स्ट मेट हिम वाज फॉर कम्युनिकेशन, बिकॉज़ वी वर शूटिंग इन गोरिल्ला स्टाइल. And I was continuously talking to him, explaining him the situation, and I wanted him to react. So the exercise was basically for this, because during the shooting of the film Bunker, we shot the film in 5 days, but for almost 4.5 days, his eyes was covered with prosthetics for almost 14 to 18 hours. And usually it takes 2 hours to put it up and 2 hours to remove it.
बट आई रिक्वेस्टेड हिम कि यार 2 घंटा वेस्ट हो जाएगा अगर हम निकालेंगे तो फिर 2-3 घंटा हर. सो ही वॉज वेरी स्वीट इनफ टू लेट मी टेक द एडवांटेज एंड ही नेवर टुक द मेकअप ऑफ. सो देवर डे वी शॉट इवन फॉर 18-19 आवर्स. सो कंटिन्यूसली एक बार प्रोस्थेटिक्स डाल दिया तो आफ्टर 14-15 आवर्स ही वो निकालता था. एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट वॉज ही कुडंट रीड द स्क्रिप्ट, ही कुडंट सी एनीथिंग. वैनिटी वैन से हम लोग उसको पकड़ के लेके आते थे एंड ही हैड नो आइडिया. अर्ली मॉर्निंग वेन वी यूज टू फिनिश द शूट ही यूज टू बी ब्लैक आउट. वेन द प्रोस्थेटिक्स वॉज टेकन आउट फॉर एटलीस्ट फॉर एन आवर ही वॉज ब्लैक आउट. And the result of which, during the 4th day, he fainted in a shot, and which is used in the film. So that's one interesting fact for you. And that is really nice. Okay, so I can say that your journey has been all about the understanding with your director, right? Okay, so now I want to ask you guys the second question. It's gonna be like, how did you feel when you heard this song for the first time? When you knew that this is the song which is going to be in the film and this is the only song that we are having? I had goosebumps. Hello. Yeah, so when I heard the song for the first time, I honestly had goosebumps because the lyrics and the way she sang, it's so soulful. I mean, it's a very special song. Of course, we know that she's the queen of singing industry. We know her voice. She has an iconic voice. So I can understand your feelings when you heard this song for the first time. Yeah. Thank you so much. So now, Abhijit, I want to ask you the same question. How did you feel when you heard this song for the first time? बचपन से ही मैम का फैन रहा हूँ. बचपन में सेंस थोड़ा बड़ा होने के बाद ऑफ कोर्स 8 महीने से तो समझ में भी नहीं आता है. हाँ, बट वो एक एज के बाद गाने समझ में आते हैं. तो सर ने मुझे बोला कि रेखा मैम विल बी सिंगिंग अ सॉन्ग. मैंने कहा नहीं, मैं ट्रस्ट नहीं कर पा रहा इस बात. सो यू ट्रस्टेड व्हेन यू हर्ड? हाँ, तब क्योंकि शूट के समय में मैं था नहीं, तो खैर मजा करो. तो अभी ट्रस्ट तो वैसे मुझे अभी भी नहीं हो रहा है कि मैम सामने बैठी है. She's there. Can I pinch you to make you? Okay. तो हाँ, गाना बहुत ही अच्छा है और इनफैक्ट मैंने अभी 150-200 बार सुन लिया है. तब भी सुनता हूँ तो मेरा हार्ट सिंक हो जाता है, नासू आ जाते हैं. तो इससे ज्यादा क्या बोल सकता हूँ. And we are so excited to hear the song. We are so excited for that song to be launched because we all want to hear that. And as you have described, we know that we all are going to goosebumps as well. We all are going to get goosebumps. Thank you so much, both of you. You both are really sweet. Thank you so much for being here on the stage. So now, I said that we all want to hear that song. We all want to hear. The lyrics writer and the voice behind the song, Rekha ji. I do agree. So, actually, थैंक यू रेखा जी के लिए. थैंक यू एक बहुत, मुझे लगता है बहुत हम लोगों की तरफ से बहुत छोटा ही शब्द होगा, बिकॉज शी इज़ डन सो मच फॉर अस एंटायर द सॉन्ग. मुझे याद है कि हम जब गाना जब जुगल से बात हुई थी, जुगल भाई ने बोला कि यार एक गाना करना है हमें, और एक ये गाना नहीं है एक्चुअली, ये रेखा जी एक कैरेक्टर ही प्ले कर रही है फिल्म में. रेखा जी जो है वो एक कैरेक्टर ही प्ले कर रही है, और जुगल भाई वाज वेरी श्योर दैट व्हाट ही एक्चुअली वांट्स. जब हमें चाहूंगी कि कौशल महावीर, कौशल ग्रैंडसन है के महावीर जी, बहुत बड़े हमारे इंडस्ट्री में कंपोजर हुए हैं. लता जी ने उनकी इतनी गजलें, सब बड़े सिंगर्स ने उनके कॉम्पोजिशंस गाए, और मैं बचपन से उन्हें सुन के रेडियो पे सुनती थी उनके कॉम्पोजिशंस. और उनके भाई दिल्ली में थे, के पन्ना लाल जी, तो उन सबको मैं सुन के बड़ी हुई हूँ. तो इतना अच्छा काम किया उन्होंने, तो मैं जब मुझे बाद में पता लगा कौशल उनके ग्रैंडसन, मैंने पूछा ऐसे कि तुम्हारा कुछ कनेक्शन है उनसे, एंड ही सेड मेरे दादाजी रहे. तो मतलब मुझे वो म्यूजिकैलिटी पे कोई डाउट ही नहीं रहा, और हम मुझे यही लगा कि एक लंबा सा एसोसिएशन आगे दिखाई दिया. बट स्पेशली ये जो मेलोडी है इतनी खूबसूरत है कि मुझे ऐसे लगा कि ये अंदर से आएगी ही. मतलब ये गाना गाने में सिर्फ उसकी स्कैनिंग है, तो वो भी ही हेल्प मी विद दैट, क्योंकि लिरिक्स इतने अच्छे, शकील आज़मी साहब बहुत अच्छा लिखते हैं. मैंने उनकी पहली
जो गजल लिखी हुई गाई थी वो तुम बिन टू में गाई थी, कोई फरियाद, जगजीत जी के साथ. सो दैट्स हाउ शकील साहब का, दैट इज आल्सो अ वेरी ब्यूटीफुल सॉन्ग. मैंने दूसरा उनके ये गीत गाया है और बहुत खूबसूरत उन्होंने लिखा है और उसको बांटा इतना अच्छा है वो. इवन लिरिकली कई बार होता है वी डू वांट सम वर्ड्स फोनेटिकली और उनकी जो बांट ऐसे होती है कि उसको जब धुन में हम उसको कैसे निभाते हैं वो एक बहुत ही बड़ा काम है. और वो उससे कंपोजर की आपको सलाहियत और उसके वो कैपेबिलिटी भी समझ आती है. सो आई लव द मेलोडी एंड देन व्हेन आई मेट देम देन इट इंस्टेंटली वी जस्ट क्लिक्ड ऑल ऑफ अस. एंड आई थिंक गाना तो आधा एक घंटे में हो गया, उसके बाद बातचीत कुछ दो तीन चार घंटे चली. सो कई बार ऐसा ही होता है कि आपके रिलेशनशिप्स लाइक ही सेड जुगल, जब आपकी इंटेंशंस अच्छी हैं, आप दिल से एक पैशनेटली और बड़े साफ दिल से कुछ काम करते हैं तो लोग जुड़ते जाते हैं. तो आई थिंक वो अपने आप ही वो कुदरत एक ऐसा करती है कि कहते हैं ना यूनिवर्स कंस्पायर्स और इट मेक्स इट हैपन. सो आई थिंक वी ऑल हैव गॉट टुगेदर बिकॉज ऑफ दैट. ओके मैम, थैंक यू सो मच. और मैं बस ये भी जानना चाहूँगी, थैंक यू, और मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि आपके थॉट्स क्या हैं इस सॉन्ग से रिलेटेड और इस मूवी से रिलेटेड विच इज़ बंकर. आपके थॉट्स क्या हैं मैम? मुझे अच्छा लगा जब जुगल ने बताया कि एक फिल्म है जो एंटी वॉर, मतलब जो मैसेज देती है कि आप नहीं तो सब में इतना हेट्रेड हम कहीं पैदा करते हैं, इतना दिखाते हैं नेगेटिव दूसरे जो भी हमारी एनिमी उसको दिखाते हैं. हमारे उसमें तो मोस्टली पाकिस्तान को ही बुरा दिखाते हैं क्योंकि हमारी नेबरिंग कंट्री है और तो जन्म जन्म की दुश्मनी है तो उसमें सब बहुत नेगेटिव ही बोलते हैं. तो मुझे ये बात अच्छी लगी जुगल की कि वो ऑब्वियसली उनको भी फिल्म में वो नेगेटिव एक एस्पेक्ट तो ज़रूर होगा क्योंकि वॉर ही इसीलिए है क्योंकि नेगेटिविटी है, लेकिन उस हेट्रेड को बढ़ावा ना देकर आप जैसा उन्होंने कहा विच आई डू अंडरस्टैंड के एक सोल्जर या उस माइंड की जो वॉर है उसको दिखाने की कोशिश किया या उसका जो कॉन्फ्लिक्ट है, बिकॉज वो तो अपनी जान लगाकर देश को बचाने के लिए देश के लिए लड़ रहे हैं लेकिन जो घर पे छोड़ के आए हैं और वहाँ पे अपने उन इमोशंस को पूरा दबा कर रखते हैं अंटिल वो मोमेंट आता है कि जहाँ आपको पता नहीं है ज़िंदगी का क्या होगा और उस मोमेंट में यू रियलाइज वॉट यू बिन मिसिंग या आपको लगता है कि मतलब सरहद पे तो आ जाते हैं लेकिन इमोशंस वही हैं जो हमारे हैं. हमारे लिए बड़ा आसान है क्योंकि हम आर्मी में नहीं हैं या हम रेगुलर प्रोफेशंस में जहाँ हमारे लिए पॉसिबल है टू रिमेन विद आर फैमिली एंड टू डील विद आर अटैचमेंट्स ऑन अ डेली बेसिस. फॉर देम आई थिंक इट्स जस्ट फ्यू मोमेंट्स इन बिटवीन व्हेन दे गेट दैट टाइम टू थिंक अबाउट देयर फैमिली, व्हेन दे थिंक के हमको भी वैसे ही याद आती हैं, हम उनके साथ रहना चाहते हैं, हमें भी डर लगता है, घबराहट होती है, बच्चे के संग ज़्यादा टाइम स्पेंड करना है, घर में रहना है, बड़ों का ध्यान रखना है, तो वो दे गो थ्रू ऑल दोज इमोशंस. वी फील दे आर नम बट आई थिंक दे बिकम नम बिकॉज ऑफ देयर प्रोफेशन बिकॉज दे कांट अफोर्ड टू बी इमोशनल लाइक अस बिकॉज वहाँ पे उन्हें बहुत ही अलर्ट रहना है. सो वो जो वॉर है माइंड की या वो कॉन्फ्लिक्ट है उससे बहुत खूबसूरती से आई वुड से डील किया है इस फिल्म में. तो बंकर की स्पेशली जो स्पेशलिटी ये है एंड ऑल्सो वॉट आई फेल्ट, मैं अभी तक कुछ 35-40 मिनट की फिल्म देख पाई हूँ, उसमें ये समझ आए कि इट्स नॉट ईजी टू शूट इन दैट कन्फाइंड स्पेस ऑफ 10x12 feet 12x8 feet और भी कम है, मतलब जो बेडरूम का भी थोड़ा सा साइज मतलब उससे भी बहुत छोटा एक स्टोर रूम टाइप है, तो उसमें क्या गुजरती होगी किसी पर अगर कोई कितने दिन के लिए उस बंकर में रहते हैं उतने से ही स्पेस में. और जब आप पे कुछ ऐसा हो जहाँ आप के साथ कुछ ट्रेजेडी भी हो जाए या उसमें कन्फाइंड हैं एंड व्हेन यू नो कि आप बंकर इज़ देयर बिकॉज आगे आसपास कोई रास्ता नहीं है आपके पास बाहर जाने के लिए, उसमें रहते हुए टू फाइट योर डीमंस एंड टू फाइट योर अटैचमेंट्स एंड टू फाइट इन रियल फॉर योर कंट्री एंड फॉर द सेफ्टी ऑफ ईच एंड एवरी पर्सन इन योर कंट्री. आई थिंक उसको फिल्म में दर्शाना एक बहुत ही मुश्किल और बहुत नेक काम है मैं कहूँगी. जुगल कंग्रेचुलेशंस.
Thank you so much, ma'am. Thank you so much for sharing your experience and ideas. Thank you so much. So guys, बंकर में बहुत कुछ होने वाला है। किरदार तो मैंने लेफ्टिनेंट विक्रम सिंह का प्ले किया हुआ है और वो पुंछ कश्मीर में पोस्टेड है। एंड बंकर में किस तरह वो अपने बंकर को जो उस पर एक अटैक हो जाता है तो उसको किस तरह बंकर को बचाना है एंड सर्वाइव करना है उसके ऊपर पूरी फिल्म है। तो बहुत मज़ेदार है, एंटी वॉर फिल्म है और मज़ा आएगा देख के, टच फीलिंग होगी, फील होगा। मेरे कैरेक्टर का नाम स्वरा सिंह है, इनके वाइफ का कैरेक्टर का रोल प्ले कर रही हूँ। तो शी इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग एंड इंडिपेंडेंट वुमन। जैसे कि जब हस्बैंड जाता है फाइट करने बॉर्डर में तो शी इज़ ऑल्सो नो लेस देन अ सोल्जर इन रियल लाइफ। एंड येट शी इज़ समवन जस्ट लाइक यू एंड मी, यू नो, डीलिंग विद लाइफ, स्ट्रगलिंग विद, यू नो, किड्स, मैनेजिंग किड्स। आपसे जानना चाहूँगा इस पर्टिकुलर किरदार के लिए क्या प्रिपेयर किया था आपने, मतलब उनकी फैमिली से जाकर मिले थे या फिर कोई वर्कशॉप ली थी आप लोगों ने, अगर कुछ शेयर करना चाहें इस बारे में। डायरेक्टर सर जुगल भाई, जुगल भाई बोलता हूँ उनको मैं, हम लोग ने वर्कशॉप हमारी ये होती थी कि हम बस साथ रहते थे। हमारी वर्कशॉप यही थी कि हम साथ रहते थे, हम एक दूसरे को समझते थे, क्योंकि शूट के समय मैं बस जैसा कि बताया कि आंखें बंद हैं, कुछ देख नहीं सकते, तो किस तरह मैं बिना कुछ स्क्रिप्ट देखे उस समय ऑन दैट डे स्क्रिप्ट नहीं देख सकता, तो किस तरह वो मुझे जो चीज़ नरेट कर रहे हैं करने को वो मैं कर पाऊँगा, उसको फॉलो कर पाऊँगा उनके इंस्ट्रक्शंस को, इसके लिए हम लोगों ने करीबन एक से डेढ़ महीना साथ हम लोग साथ रहे ऑल टाइम। एंड बाकी जो आपने कहा कि हाँ मिला, ज़्यादा नहीं, दो तीन लोगों से मिला आर्मी के, एंड उनसे मुझे ऐसा कुछ एक्शन सीन्स, फिल्म में एक्शन मूवी नहीं है तो मुझे एज अ आर्मी उनकी एक्सरसाइज नहीं फॉलो करनी थी, बट उनकी जो माइंड की सोच है वो मुझे फॉलो करनी थी कि उनकी सोच कैसी रहती है जब वो बॉर्डर पर रहती है, तो ये चीज़ थी। आप किसी से मिले थे उन फैमिली से, क्योंकि जैसे आपने कहा कि बहुत चैलेंज होता है उनको स्पेशली घर पे रहके इंतजार करना और बहुत सारी चीजें उनके बारे में सोचते रहना, तो वो रेफरेंस लेने के लिए किसी फैमिली से मिली थी? अगर आपको मतलब उनका साइकी समझना इतना इजी नहीं है, तो उनका साइकी समझना इतना इजी नहीं है, इसलिए आई टू फ्रेंड्स हुज हस्बैंड्स आर इन द आर्मी, तो स्पोक टू देम। तो ऑफ कोर्स मतलब हर एक इंसान अलग सोचता है, अलग फील करता है, बट इट डिड हेल्प मी टू प्रिपेयर फॉर दिस रोल, और समझने के लिए कि उनके लाइफ में क्या होता है, क्या इमोशन से गुजरते हैं। सर आपसे जानना चाहूँगा ये जो आर्मी का जो माहौल चल रहा है अभी, बहुत सारे अभी कश्मीर का भी मुद्दा है, तो आपको लगता है कि इस तरह की फिल्म को लोग स्पेशली अभी के समय में एक्सेप्ट करेंगे और जिस तरह का माहौल चल रहा है हमारी ऐसी फिल्म की लोग कभी भी एक्सेप्ट कर सकते हैं उसको, बिकॉज ये फर्स्ट एंटी वॉर फिल्म है। एंड हाँ, आपने जैसे बोला कि वॉर चल रहे हैं, तो हमारी फिल्म उसके एकदम अपोजिट है कि वॉर नहीं होना चाहिए। फिल्म में हम दिखा रहे हैं कि वॉर हो रहा है, बट उसका एंड रिजल्ट ये दिखा रहे हैं कि नहीं होना चाहिए, तो हाँ बिल्कुल लोग इसको पसंद करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे सॉरी। इसके अलावा मैं थोड़ा नर्वस हूँ, फर्स्ट टाइम मीडिया के सामने हूँ, सॉरी। काफी कम समय में फिल्म को शूट किया गया है, तो कितना चैलेंजिंग था आप लोगों के लिए वो एग्जीक्यूट करना? हालांकि डायरेक्टर के हाथ में तो वो जॉब था ही, लेकिन एज एन एक्टर आप लोगों के लिए कितना चैलेंजिंग था? एज एन एक्टर मेरे लिए सबसे बड़ा चैलेंज यही था कि मैं कुछ देख नहीं सकता था। वैनिटी से मुझे बंकर तक आने के लिए दो लोग साथ में, भाई आगे से लेफ्ट लेना, आगे से राइट लेना, इस तरह मैं बंकर में पहुंचता था, तो वो एक बहुत बड़ा चैलेंज था। प्लस मुझे डायलॉग्स उस दिन देखने को नहीं मिलते थे, जितनी भी प्रिपरेशंस थी वो पहले थी,
ऑन सेट कुछ नहीं, तो वो एक बहुत बड़ा चैलेंज था। उसके साथ उस इमोशंस में आना बिना कुछ देखे, वो बहुत बड़ा चैलेंज था। साथ ही साथ मेकअप भी था, तो मुझे कुछ फेशियल एक्सप्रेशंस नहीं दिख सकते थे, तो मुझे सारा आवाज़ से करना था, आवाज़ से ही खेलना था पूरा। बिकॉज एक्सप्रेशंस तो वैसे ही ब्लॉक हैं यार, मैं कुछ सीन्स हैं जो विदाउट मेकअप हैं, जिसमें आईज ओपन है, तो वो तो नॉर्मल है, बट मोस्टली 90% फिल्म आँख बंद में, तो उसमें मुझे जो भी अपनी फीलिंग्स दिखानी थी स्क्रीन पे, वो आवाज़ से दिखानी थी। ये मुझे जनरली, मुझे जब भी गाने आते हैं तो मैं सुनना पसंद करती हूँ कि एक बार मुझे मिल जाए। और ऑब्वियसली जब कौशल ने भी बात की थी तो यही कहा था कि बहुत गाना बनाए और आपको ही सोच के बना, और पहला नाम आपका ही आया और आप ही गाएंगी, तो मेरा इतना ही था कि एक बार मैं सुन लूँ और ज़रूर। और फिर मैंने, मुझे नहीं लगता कि एक सुनते ही मैंने वेट भी नहीं किया था, ना आई इन्फॉर्म्ड हिम कि मैं ज़रूर गाऊंगी, लेकिन मैं इससे इस बीच ट्रैवल कर रही हूँ, आते ही मैं गा दूँगी यार, क्योंकि मुझे इतनी खूबसूरत वो मेलोडी लगी, मुझे लगा कि मैं उसको बहुत आसानी से मतलब इमोट भी कर सकती हूँ। लिरिक्स भी इतने खूबसूरत और मेलोडी में इतना सुकून मिला मुझे सुनकर कि मैं खुद गाऊंगी तो और अच्छा लगेगा मुझे भी। एज अ सिंगर आप कितना टच हुए इस गाने से? और बहुत बहुत अच्छा, जो मैंने कहा कि, और क्योंकि कौशल इतने म्यूजिकल, इनका हेरिटेज है कि महावीर साहब के ग्रैंडसन हैं, राइट, और इनका जो अपना म्यूज़िक का जो पूरी परवरिश है और इनको तो विरासत में मिला म्यूज़िक, तो इनके अंदर वो म्यूज़िकलिटी तो भर भर के भरी हुई है। अगेन लाइक ही सेड, व्हेन यू गेट एन अपॉर्चुनिटी टू क्रिएट अ सॉन्ग लाइक दिस, कि जहाँ पे उनको जुगल का वो सपोर्ट मिला, जुगल को ओरिजिनल सॉन्ग चाहिए, मेलोडियस चाहिए, सिचुएशन के साथ रहते हुए, क्योंकि वो इतना इमोशन इतना स्ट्रॉन्ग है और इतना इम्पॉर्टेंट है, उसको दिमाग में रखते हुए ये गीत बनाया है, तो ऑब्वियसली उसका असर होगा। और कुछ गाने होते हैं तो उसमें इन्होंने राग भी इतनी खूबसूरती से उन्हें छुपा छुपा कर दिखाया है कि जब आप उसे खोलने बैठे मेलोडी को और उससे स्केल्स ढूंढने, तब पता लगता है कि अच्छा एक गाना है लेकिन उसमें दो तीन राग हैं। तो ये बात मतलब मैं कर रही हूँ, बट ये बात जो लोग सीखे हैं और ट्रेंड हैं और जो उस लेवल पे बात कर सकते हैं तो उनको ज़्यादा समझ आएगी बात, और जब वो गाना सुनेंगे तब भी। और अगर ऊपरी तौर पे कहूँ तो वो इतनी सहल, इतनी सिंपल मेलोडी है और इतना फ्लोइंग उसका वो है, इफ़ेक्ट है, कि इट विल अपील टू एवरी वन, यू नो, जो म्यूजिक समझने की ज़रूरत नहीं है आपको उसमें, वो है। आई कौशल इज़ द वन हु कन्विंस्ड मैम, आई वी डिस्कस्ड वंस वी क्रिएटेड द सॉन्ग एंड कौशल डिड अ ब्यूटिफुल वर्क इन कंपोजिंग द म्यूजिक एंड शकील आजमी डिड अ ग्रेट वर्क इन राइटिंग द लिरिक्स। यूनानिमसली हम सबका दिमाग में वो कंपोज होने के बाद एक ही नाम आया कि इट विल बी नन अदर देन, एक ही सबका नाम, सबका मुझे एक ही नाम आया। मुझे ऐसा नहीं लगता कि कन्विंस क्यों करना पड़ेगा ज़्यादा, क्योंकि अप्रोच करेंगे और अप्रोच करने के बाद अगर ना मिल रहे हो तो ठीक है, तो कन्विंस तो बहुत अच्छा म्यूजिक है, तो दैट इज़ ट्रू। मतलब आपका भी पॉइंट सही है मैम, एंड इवन आपका जो क्वेश्चन था पहले किसी का कि जब गाना आपको ऑफर किया गया था, यहाँ पे उल्टा था, इज व्हाट आई फील कि रेखा मैम हैज ऑफर्ड हर वॉइस फॉर दिस सॉन्ग, सो इट्स द अदर वे अराउंड फॉर अस। इट इज एक्चुअली नॉट अ सॉन्ग, द वे जुगल भाई हैव नरेटेड मी, इट्स अ कैरेक्टर। यस, एंड जब आप फिल्म देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि रेखा जी का सॉन्ग इज नॉट जस्ट, शी इज नॉट जस्ट अ सिंगर इन द फिल्म, शी इज अ कैरेक्टर इन द फिल्म, क्योंकि इट कम्स इन अ वेरी इम्पॉर्टेंट सिचुएशन जहाँ पे गाना आके वो फिल्म को एक अलग लेवल पर लेके जाती है। सो वो नरेटिव को आगे किस अनएक्सपेक्टेड तरीके से लेके जा रही है, दैट इज हैपनिंग थ्रू द सॉन्ग रेखा मैम हैज सॉन्ग। इट्स अ पीस एंथम सॉन्ग,
Yeah. It's a peace anthem song, I can say. So, आपसे जानना चाहूँगा story जब जुगल ने आपको सुनाई थी कितना challenging था specially इस situation पे. वाकई में बहुत correct पूछा आपने. ये वाकई में बहुत challenging situation थी जहाँ पर director अपनी चीज़ों को एक गाने के ज़रिए बयां करना चाहता है. तो उस गाने के ज़रिए से हम ये पूरी ईमानदारी रखना चाहते हैं और रख पाएँ हम ऐसा सोचते हैं कि जो ये चाहते हैं वो इन्हें मिले, वो फिल्म को मिले. तो वो थोड़ी थी हमारी डिस्कशंस थी कि हाँ यार ये सिचुएशन तो ऐसी है. लेकिन क्योंकि जब बहुत अच्छे क्रिएटिवली लोग आपको मिलते हैं, आपके आसपास होते हैं, वो आपके साथ काम करना चाहते हैं, जैसे शकील आज़मी साहब ने जिन्होंने लिखा है, बहुत बड़े पोएट हैं, बहुत बड़े लिरिक्स राइटर हैं, तो उन्हें जब समझाया गया तो अपने आप चीज़ें अपने आप अच्छी होती थी. और इन्होंने भी अपना एक हमें एक ऐसा दायरा बना कर दिया कि हमें हमें दिख रही थी सारी चीज़ें. तो हमें यही काम करने में बड़ा मज़ा आया. और फिर जब चीज़ें निकल कर आई, जब कंपोजिशन निकल कर आई, तब रैंडमली हमारे सबके जहन में एक ही नाम था कि हाँ यार यही है. तो और वी वर ब्लेस्ड कि इन्होंने गाया और खूब सारी ब्लेसिंग्स दी और बहुत वेल विशिंग दी. अभी भी खड़ी है हमारे साथ. तो ये वी आर वेरी लकी. Yes, 100% we are very lucky. And as she said very very rightly, the universe conspires when you have two intentions around. So apart from the fact that we are fans, but it is also a fact that there was a true art that came out of Kaushal and Shakil, and it needed a true art, and that name was Rekhaji. I am telling you as a third person point of view ki hisab se ki aap unka kyunki aapko wahan pe zarurat tha isliye aap hi ka naam aaya. It's not because of जस्ट अ फैन का नहीं, वो एक कला से कला जो एक मिलती है, वो एक कला का रिस्पेक्ट है, वो है. ऐसा ऐसा मानते हैं, कुछ कहते भी हैं कि सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ऊपर वाला जो है वो सारी चीज़ें लिख कर भेजता है. तो ये चीज़ के लिए 100% उन्होंने यही लिखा था. लास्टली क्या कहना चाहेंगी जो इस फिल्म के बारे में? ये फिल्म जुगल ने जैसे कहा पहले भी कि एक तो एक बंकर में है, तो इतनी कन्फाइंड स्पेस में अपनी बात कहना, तो ऑब्वियसली उसमें जो उन्होंने सोल्जर की एक साइकी में जाकर उसके माइंड की वॉर को दर्शाया है, मुझे लगता है कि वो एक बड़ा ही नायाब सा उनका ख्याल. और उसको 5 दिन में शूट करके बनाया इतने कम बजट में, तो ये बहुत ही पैशनेट फिल्म डायरेक्टर हैं कि इनको पहली फिल्म में, और जहाँ कुछ कहना था, बिकॉज़ फिल्म डायरेक्टर तो वो ही है जो आपको कुछ कहना है. जब आपके पास कोई कहानी है जो आप बताना चाहते हैं, सबके साथ शेयर करना चाहते हैं, इसलिए वो फिल्म बनाई है. तो ये बड़ी स्पेशल फिल्म है कि इतने कम किरदारों के साथ और एक इतनी कन्फाइंड स्पेस में उस कहानी को कह देना. और जहाँ वो अगेन मैं फिर दोबारा ये रिपीट कर रही हूँ बात के, उन्होंने कहा कि वॉर, एंटी वॉर फिल्म है, एंटी वॉर के ऑब्वियसली पीस मैसेज है भी है कि वॉर से कुछ हासिल नहीं होगा. और दूसरा है कि जो मेंटली जो एक वॉर अपने अंदर जो कॉन्फ्लिक्ट चलता है उसके बारे में ज़्यादा है ये. तो उसका प्रमाइस ऑब्वियसली आर्मी बेस्ड और LOC पर वो पूरा वॉर का है, बट जो उसका जो लेयर्ड सब टेक्स्ट है वो ये है कि माइंड की वॉर या आपके कॉन्फ्लिक्ट को लिए. थैंक यू.